गाइस, वेलकम बैक। आप सबका स्वागत है हमारे आज के एक न्यू फ्रेश मोटो व्लॉग में। तो फिलहाल का सीन कुछ ऐसा है कि जा रहे हैं शॉप पर और बात करो दिन की तो आज है फ्राइडे, टाइम है सुबह के 7:30 और आज थोड़े मेरे को एक दो बाहर के काम भी निपटाने, तो आज आपको प्रॉपर बड़ा वाला मोटो व्लॉग देखने को मिलेगा। और जब से वापस से मैंने मोटो व्लॉग स्टार्ट किया है तब से थोड़ा मेरा अभी दिमाग थोड़ा रिलैक्स है कि चलो कुछ काम में बिजी हो गया। अब से मैंने सोचा है कि मैं डेली एक दिन छोड़कर एक दिन व्लॉग लेके आता रहूँगा अपने चैनल पे। और थोड़ा मेरा जो वर्कलोड है थोड़ा कम हो जाए तो उसके बाद में राइड भी प्लान की है मैंने, तो उस पर भी काम करेंगे। बात करूँ मौसम की तो आज ठीक ठीक ही है, ज़्यादा ठंड नहीं है। हालांकि मैंने अपने बॉडी पे 3 लेयर कपड़ों की मैंने लगा रखी है, टी शर्ट, ऊपर शर्ट, ऊपर जैकेट, फिर भी आज इतना नहीं है ठंड। तो ऐसा कुछ सीन है भाई जी। और थोड़े मेरे यहाँ वहाँ के काम हो जाए, जो आधार कार्ड और घर का जो काम है वो हो जाए तो फिर थोड़ा मेरे अपने बाइक में भी काम करवाना है, वो भी करवाएंगे। ऐसी कुछ गलियां हैं हमारे। तो ये आ गए हम मेन रोड पे। यहाँ आगे से पहले फूल मालाएं ले लेते हैं। और ये बैटरी वापस से दिक्कत देने लगी है, पता नहीं क्या प्रॉब्लम है। कल भी ऐसे ही हो रहा था, 10 सेकंड के ब्लॉक के बाद सीधा गोप्रो बंद हो रहा था। पता नहीं क्या है, इसका भी इलाज करना पड़ेगा। कुछ ना कुछ समस्या आती रहती है, प्रॉब्लम आती रहती है। पहले एंगल का इशू था, अभी एंगल ठीक हुआ तो ये कुछ बैटरी का इशू आ रहा है। हाँ, शायद से मेरे हिसाब से ऐसा लगता है मेरे को कि विंटर के हिसाब से हो रहा होगा। इसको भी करेंगे ठीक। वैसे मेरे पास है एक्स्ट्रा 2-3 बैटरी। आई थिंक इट्स ओके, लेकिन नहीं, मुझे वापस से सेल्फ से स्टार्ट करना पड़ेगा ऐसे। तो गाइस, अभी फ़िलहाल टाइम हो रहा है रात के 11। आज थोड़ा लेट हो गया, क्यों हुआ वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले थोड़ा बाइक को अपना कोल्ड स्टार्ट कर देते हैं। और अगर आपको मेरा जो मैं ब्रीथिंग ले रहा हूँ उससे अगर आपको मैं थोड़ा विंड नॉइस की प्रॉब्लम हो तो थोड़ा समझ जाना, क्योंकि कभी जस्ट मैंने सॉफ्ट क्लोज किए, ये देखो बाइक ऐसे बंद हो रही है। हाँ, अभी ठीक है। चलो चलते हैं घर पे, आज लेट हो गया थोड़ा। यही क्या दिक्कत हो रही है। चलो अभी ठीक है, चलते हैं घर पे। तो देखा ऐसा है कि 1 मिनट पहले एंगल चेक कर लेता हूँ। अभी ऐसा है कि आज पूरे दिन थोड़ा अपनी शॉप पर ही काम था। और ये क्या प्रॉब्लम है, हे प्रभु, अब बाइक को मत रुकने देना। तो देखो ऐसा है कि रात को तकरीबन 9:30-10 बजे तक तो कस्टमर आ रहे थे। तो ऐसा है कि तकरीबन अभी 2012 से मैंने अपनी शॉप स्टार्ट की थी। मुझे इस चीज़ का तो मेरे को आइडिया है कि आप हर चीज़ नहीं बेच सकते अपने कस्टमर के अकॉर्डिंग। फिर कस्टमर गए, फिर घर से भी कॉल आ गया कि कितना टाइम लगेगा, तो मैंने फटाफट अपनी शॉप क्लोज की। और कंपनी में मेरे को एक चीज़ ज़रूर बताना कि स्प्लेंडर बाइक जो है 100 सीसी की या 110 या 120 सीसी की जो ये स्प्लेंडर बाइक है, वो मतलब आप लोग कहाँ तक वो
सोच सकते हो कि वहाँ तक वो जा सकती है, कितने स्टेट क्रॉस कर सकती है, मतलब ऑफ रोडिंग कर सकती है या नहीं कर सकती। इसके अलावा पहाड़ों में ये बाइक जा सकती है या नहीं जा सकती, ये भी आप मेरे को कमेंट में बताना। तो ये एक बड़ा क्वेश्चन है मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं उन लोगों के लिए कि ये जो स्प्लेंडर बाइक है वो कहाँ तक जा सकती है, कितनी एवरेज दे सकती है और कितना टाइम भी जा सकती है। तो स्प्लेंडर की जो कैपेसिटी है आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि ये बाइक सच में सक्सेसफुल है कि नहीं राइडर्स के लिए जिनका बजट नहीं है, जो ज़्यादा एक्सपेंस नहीं कर सकते, जो लिमिटेड खर्चे में अपनी राइड को कंप्लीट करना चाहते हैं, उनके लिए ये बाइक बेनिफिशियल है या नहीं वो आप मुझे पक्का 101% आप मेरे को बताना कमेंट करके। लेकिन मैंने एक चीज़ तो फाइनल की है कि ये बाइक मैं सेल नहीं करूँगा, इसको नहीं बेचूँगा। इस बाइक से मैं एक लॉन्ग राइड तो पक्का करूँगा। अगर उसमें मेरे को बेनिफिट मिला तो मैं 2, 3 या 4 लॉन्ग राइड पक्का इस बाइक से मैं करूँगा। लेकिन एक राइड तो मेरी बहुत ही जल्द आने वाली है इस बाइक से। थोड़ा आपको सिनेमेटिक दिखाता हूँ, ये अच्छा नॉलेज आ रहा है ब्लॉगिंग के बारे में और ब्लॉगिंग के बारे में। तो ये आ गई हमारी सोसाइटी सरदार विला, यहाँ पे हमारा घर है। तो ठीक है, आज के ये वाले ब्लॉग को इतना रखते हैं। आई होप आप लोगों को आज का ये वाला ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करना ये वाले ब्लॉग को। और चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना ताकि आपको आने वाले नेक्स्ट ब्लॉग की नोटिफिकेशन मिल जाएगी जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी। और अगर आपने मेरे को इंस्टाग्राम फॉलो नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, और साथ ही साथ यहाँ स्क्रीन पे आप लोगों को मेंशन हो रही होगी, तो मेरे को इंस्टाग्राम फॉलो कर देना। तो ठीक है, मिलते हैं बहुत ही जल्द एक नए से फ्रेश ब्लॉग में। तब तक के लिए गुड बाय, स्टे ट्यून्ड एंड पीस आउट गाइस, पीस आउट।